हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। भाई लोग चल रहे हैं चैलेंज करने। ये देखिए हमारे सामने सब कुछ रखा हुआ है। चिकन चिकन ग्रेवी, कोल्ड ड्रिंक। ये देखिए पूरा करेंगे फिनिश। आप लोग को वीडियो अच्छा लगे चैनल को लाइक शेयर कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलते हैं दोस्तों, इसको स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
देखिए दोस्तों पूरा फिनिश कर दिए हैं। आप लोग को वीडियो अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें, कमेंट करें। मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैलेंज के साथ। टाटा बाय बाय।